अभी आपने देखा भूख और कुपोषण को लेकर हमारे प्रदेश के अंदर 1.5 करोड़ का प्रचार किया जा रहा है हर दिन। इसमें भी आपने आंकड़े मध्य प्रदेश में 7.5% से ज्यादा राष्ट्रीय औसत से भी कहीं ज्यादा हमारे मध्य प्रदेश के अंदर कुपोषण हो रहा है। पोषण आहार कहाँ जा रहा है? कागजों में जा रहा है कि ठेकेदारों के पास जा रहा है? उस बच्चे को अगर पोषण आहार नहीं मिलेगा तो इससे स्पष्ट है कि पोषण आहार के अंदर भ्रष्टाचार है। तो ये किस प्रकार सिलसिलेवार मैंने आपको बताया है कि किस प्रकार एक नवजात बच्चे या छोटे बच्चों के साथ किस प्रकार से सरकार या ठेकेदारों के माध्यम से भ्रष्टाचार कर रही है इनकी योजनाओं में। छिंदवाड़ा जिले के परासिया में ये घटना घटी, 16 बच्चों की मृत्यु हुई। हमारे विधायक सोहन वाल्मीकि जी, जिन्होंने ये बच्चे जो शांत हुए इनको लेके वहां पे तत्काल उन्होंने धरना प्रदर्शन किया। अभी आने वाले थे, रास्ते में है, उनको भी किया। कई बार सरकार को चिताया, प्रशासन को चिताया, सीएम को चिट्ठी लिखी उन्होंने, कलेक्टर को चिट्ठी लिखी, लेकिन सरकार और प्रशासन जागना नहीं चाहा। ये उनके पत्र है जो उन्होंने लिखे, 20 को लिखे, 24 को लिखे, 25 को लिखे, 3 को लिखे। मैंने भी न्यायिक जांच की बात करी थी इसमें। ये उनके पत्र है। क्या एक जनप्रतिनिधि, एक विधायक जो 2.5 से 3 लाख लोगों का प्रतिनिधित्व करता है, क्या सरकार अगर ऑफिशियली अगर वो लेटर लिख रहा उसके बाद भी नहीं जाग रही? 72 घंटे का नियम है, प्रोटोकॉल है कि 72 घंटे के अंदर अगर कोई होता है तो अस्पताल को टेस्ट रिपोर्ट कराना। तो 72 घंटे में सरकार ने टेस्ट रिपोर्ट नहीं कराई। अभी परसों की बात है, जब ज्यादा हल्ला मचा तो एक परिवार को जब बच्चे को दफना दिया गया, मुदिता ठाकुर करके एक बच्ची थी, उसको ठाकरे, उसको कब्र से निकाला गया, उसके बाद पोस्टमार्टम किया गया। एक डॉक्टर पर इतिश्री करने के लिए केस दर्ज कर दिया गया। उस सरकार के मुख्यमंत्री काजीरंगा पार्क के अंदर हाथी देख रहे। परसों की बात है, हाथियों के साथ फोटो खिंचवा रहे और यहाँ पे नवजात बच्चों की मृत्यु हो रही। कैसे मुख्यमंत्री जी, कैसे असंवेदनशील मुख्यमंत्री, कैसी सरकार। इनके उप मुख्यमंत्री जी 4 दिन पहले बोलते, 5 दिन पहले, कि कोई कफ सिरप से कोई मृत्यु नहीं हो रही है। उस तमिलनाडु कंपनी को क्लीन चिट दे रहे थे। और यही उप मुख्यमंत्री जिनका रीवा जिला पूरे देश के अंदर कफ सिरप का सबसे बड़ा नशे का अड्डा बन गया है, अपने जिले में कभी कफ सिरप बंद नहीं करा पा रहे। क्या तमिलनाडु की कंपनी के साथ आपके क्या संबंध है? क्या इस कारण आपने उसके पक्ष में बयान दिया? क्या मुख्यमंत्री जी क्यों चुप रहे? मैं समझता हूं कि पहली घटना जो घटी, पहली भर्ती हुआ बच्चा 24 अगस्त को हुआ, जब मौत पहली हुई 4 सितंबर को हुई, लेकिन टेस्ट पे टेस्ट नहीं कराते रहे।